अगर किसी के ऊपर प्रेत बाधा या फिर ब्लैक मैजिक है तो बटुक भैरव जी कैसे उनकी मदद कर सकते हैं? बटुक भैरव शक्ति ऐसी है कि जिसने बटुक भैरव जी को सिद्ध कर लिया तो उसके आसपास जो भूतेश्वर महादेव स्वयं, जो भूतों के भगवान, जो महादेव आदि शिव, जिनके आसपास भूत घूमते हैं, उसके भक्त का कोई क्या कर लेगा। नहीं, लेकिन अगर आपके पास ऐसी कोई प्रॉब्लम लेके आता है, जो कि मैंने देखा भी है, आप कौन सी शक्ति को सबसे पहले चलाते हैं? देखिए, शक्तियों की अगर बात की जाए तो मैं शक्तियों का तो दीपक भाई एग्जैक्टली सबके सामने डिस्क्लोज नहीं कर सकता, लेकिन जो शक्ति मेरे पास है, क्योंकि हर चीज़ का ना एक नियम होता है। अब जिनकी साधना मैंने की है, जिनसे मैंने आशीर्वाद प्राप्त किया है, कुछ एक नियम होते हैं कि पब्लिकली ना हम इन चीज़ों को सीधा रिवील नहीं कर सकते।